बहुत ही बेहतरीन इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूँ दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों आज जिस मेडिसिन के बारे में मैं बताने वाला हूँ इसका नाम है आपका कॉप्सिल, जो कि आपका ड्राई कॉफ, नॉर्मल कॉफ या फिर बलगम की जो प्रॉब्लम हो या फिर बलगम को पतला करना है या फिर नाक आपका बंद हो चुका है, इस तरीके का जो प्रॉब्लम है इसे ये बहुत बेहतरीन तरीके से सॉल्व करता है। परंतु दोस्तों इसको अगर आप लेना चाहते हो तो डॉक्टर की सलाह अनुसार अगर आप लेते हो तो बहुत ही बढ़िया इसका रिजल्ट मिल जाता है। तो दोस्तों इसके ऊपर टोटल वीडियो आ चुका है। अगर आप जानना चाहते हो इसमें साइड इफेक्ट क्या है, किस तरीके से इसे लेना चाहता है या फिर आप इसे परचेस कहाँ से करोगे, तो दोस्तों वीडियो के ऊपर देखिए राइट हैंड साइड में 3 डॉट है, आप वहाँ पे क्लिक कीजिए, आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में टोटल इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है। धन्यवाद दोस्तों।